दोस्तों स्वागत है एक नई वीडियो में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बताएंगे कि हमारे मोबाइल का जो स्पीकर है बहुत ही कम आवाज़ निकाल रहा है। ऐसे में हम बहुत परेशान होते हैं और क्या करते हैं, हम अपना जो स्पीकर से परेशान रहते हैं। जो हमारा वॉल्यूम है ये दोस्तों बहुत ही आवाज़ कम निकाल रहा है, धीमी निकाल रहा है, आपको आवाज़ समझ में नहीं आ रही है। तो दोस्तों ऐसे में आपको क्या करना पड़ता है, आप लोग सीधा कहाँ जाते हैं, आप लोग अपने मार्केट में चले जाते हैं, नज़दीकी मार्केट में। और वहाँ पे आप लोग ये वाला जो स्पीकर है दोस्तों, इसको आप लोग निकलवा के चेंज करा देते हैं। और आप लोगों का जो पैसा है वो भी खर्च हो जाता है। लेकिन आप लोगों को ऐसे करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे मैं कुछ ट्रिक बताएंगे जिसको अगर आप लोग कर लोगे तो आप लोगों का स्पीकर जो है बहुत ही तेज़ आवाज़ निकालेगा, बिल्कुल डीजे की जैसा निकालेगा। जैसा कि आपने नया फ़ोन लाए थे उसी तरीके से आप लोगों का फिर से जो है आप लोगों का मोबाइल जो है स्पीकर आवाज़ निकालेगा। तो सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, वीडियो को कंटिन्यू देखना है। अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर देना। अगर आप लोगों का कोई भी राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले आप लोगों को पहले ट्रिक क्या करना है, जो भी आप लोगों को ये जो स्पीकर है ना दोस्तों ये वाले, इनको आप लोगों को अच्छी तरीके से ब्रश से या किसी चीज़ से आप लोगों को इनको साफ़ करना है। जैसे कि यहाँ पे मैं देख देता हूँ, इस तरीके से आप लोगों को इनको अच्छी तरीके से कुछ इस तरीके से आप लोगों को साफ़ कर लेना है। जितने भी हैं आप लोगों को, यहाँ पे आप लोगों को ऊपर वाला भी आप लोगों को साफ़ करना है। यहाँ पे देख लीजिए मैंने साफ़ कर लेता हूँ, कुछ इस तरीके से आप लोगों को साफ़ करना है। तो पहले सेटिंग आप लोगों को ये करना है, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे आप लोगों को एक ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। तो वो ऑप्शन आप लोगों को दूसरी ट्रिक में आपको क्या करना है, उसके लिए आपको जाना है सेटिंग के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सेटिंग को ओपन करता हूँ। जैसे सेटिंग को ओपन करेंगे तो नीचे स्क्रॉल करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को मिलेगा साउंड इज वाइब्रेशन, इस पर क्लिक करना है दोस्तों। अब जैसे इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे एक ऑप्शन आप लोगों को मिल जाएगा मीडिया वॉल्यूम। अब दोस्तों यहाँ पे अगर आप लोगों का मीडिया जो है ये अगर कम होगा तो भी आप लोगों का आवाज़ जो है वो कम सुनाई देगा। तो आप लोग इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितना भी आप लोग बढ़ाना चाहते हैं उतना आप लोग बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो है आप लोग बढ़ा सकते हैं बड़ी आसानी से इस तरीके से। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा बहुत सारे मीडिया का ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को दो ऑप्शन मिलेंगे, पिन मीडिया प्लेयर और शो मीडिया रिकमेंडेड। तो आप लोगों को इनको क्या है, दोनों को अगर बंद हो तो इनको इस तरीके से ऑन करना है ताकि आप लोगों का जो स्पीकर है वो बहुत ही अच्छी तरीके से आवाज़ निकाल सके। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को तीसरी ट्रिक ये करना है। अब चौथी ट्रिक करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आप लोगों को नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन, ठीक है। इस पर क्लिक करना है। अब जैसे इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ बहुत सारे आप लोगों को ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को ऑप्शन बहुत सारे देखने को मिल रहे हैं, लेकिन आप लोगों को कुछ इस तरीके से आप लोगों को यहाँ पे देखना है, मिल जाएगा एक्सेसिबिलिटी मेन्यू का ऑप्शन, ठीक है। इस पर आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को इस तरीके से ऑप्शन देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम होता है ऑडियो एडजस्टमेंट, इस पर क्लिक करना है। अब दोस्तों ये जो ट्रिक है आप लोगों को बहुत ही 100% काम करेगा। इसको आप लोगों को यहाँ पे क्या करना है, आपको मिलेगा मोनो ऑडियो, इसको आपको ऑन करना है। जैसे इसको ऑन करोगे तो दोस्तों आपका जैसे पहले मोबाइल लाए थे नया उसी तरीके से आप लोगों का फिर से जो स्पीकर बजना शुरू हो जाएगा। तो ये जो मैंने चार ट्रिक बताई हैं, चारों ट्रिक अगर आप लोगों ने अपने मोबाइल में कर लिया तो दोस्तों आप लोगों का जो स्पीकर है बहुत तेज़ आवाज़ निकालेगा। तो दोस्तों अगर आज की इस वीडियो से अगर आप लोगों को कुछ अच्छी जानकारी मिली हो तो वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कर देना। धन्यवाद।